हेलो नमस्ते दोस्तों, ये मेरे पास वीवो Y20 का मॉडल आया हुआ है और इसमें प्रॉब्लम क्या है। एक तो एयर स्पीकर, अगर कॉलिंग पे हम बात करते हैं तो वो भी नहीं चलता है, और दूसरा माइक, और तीसरा लाउड स्पीकर जो हम गाने सुनते हैं वो भी नहीं चलता है। तो बेसिकली इसमें जैसे कि आया, लगता है हमें काफ़ी चीज़ें प्रॉब्लम हो सकती है। ऑलमोस्ट मैंने माइक भी चेंज कर लिया, और नीचे चार्जिंग पट्टी भी चेंज कर ली, और एयर स्पीकर भी चेंज कर लिया। लास्ट ऑप्शन होती है मेरे पास कि मिडल फ्लैक्स, जिसे हम मेन फ्लैक्स कहते हैं, मैंने वो तलक चेंज कर लिया। तो उससे बात बनी नहीं। और अगर मैंने ध्यान से देखा जाए, अगर तो जस्ट अ वेट मिनट, एक्चुअली यार कोई कस्टमर आ गया था, कल से सॉरी। सॉरी दोस्तों, एक्चुअली कस्टमर आ गया था। तो मैंने ना बेसिकली, ये जब मेरे पास फ़ोन आया था तो ये बेसिकली वो कस्टमर ने खुद कहा था कि वाटर डैमेज क्लेम कर रहा था कि वाटर डैमेज है सर ये। तो इस करके स्पीकर माइक वगैरह नहीं चल रहे। तो मैंने हाँ देखा भी, उसके डिस्प्ले पे काफ़ी वाटर लगा हुआ था। एक्चुअली अपना रिफ्लेक्टर ख़राब हो रखा था, तो जिससे ये लग रहा था कि हाँ वाटर डैमेज है। और बाई चांस अगर हम देखते हैं हाँ वाटर डैमेज है, तो बेसिकली मदरबोर्ड का इशू समझते हैं। तो मैंने मदरबोर्ड रिपेयर करने से पहले इसमें एक छोटी सी चीज़ कह लो या छोटा सा ट्रिक कह लो, उससे किया और वो सॉल्व हो गया। तो मैंने इसका प्ले स्टोर ओपन किया सबसे पहले, तो उस पर जाके देखा कि इसके ऐप अनअपडेट थे। अब जैसे कि अभी आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखो वाटर डैमेज है, पानी ध्यान से देखो, डिस्प्ले के बैक साइड में रिफ्लेक्टर में पानी दिखेगा, तो ये वाटर डैमेज था। तो मैं प्ले स्टोर पे गया इसके, तो मैंने ऐप देखे, वो 38 ऐप अनअपडेट थे। तो मैंने इसके सारे ऐप पहले अपडेट करे। अब आप देख सकते हो 22 मिनट पहले ही मैंने सारे ऐप अपडेट करे हैं। ऐसा नहीं कि मैं वीडियो पहले बना सकता था, बट मुझे यकीन नहीं था कि छोटी सी ट्रिक से इतनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस करके सॉल्व होने के बाद एक्चुअली मैं बना रहा हूँ। तो आप देख सकते हो 22 मिनट पहले सारे अपडेट करे हैं। तो सारे ऐप अपडेट करने के बाद इसे एक बार रीस्टार्ट करना है, सिर्फ इतना सा काम है, रीस्टार्ट करना है। तो आपको उसके बाद इसमें, मेरे फ़ोन में एक्चुअली देखो, मेरे फ़ोन में वाटर डैमेज नहीं था, तो मेरे फ़ोन में सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अब ये नहीं होता, कईयों का नहीं चलता, तो बेसिकली इसमें मदरबोर्ड इशू हो सकता है, या फ्लैक्स माइक स्पीकर कुछ भी हो सकता है। तो बट मेरा ऑल चीज़ गुड था, बट सिर्फ एक सॉफ्टवेयर के इशू होते हैं जिस कारण हमारा वर्क नहीं कर रहा था। तो ऐसा नहीं है कि नहीं चलेगा किसी का। अगर आपका बेसिक चलते चलते कोई कस्टमर कह दे कि सर ऐसे ही चल रहा था, रात को बंद हो गया, सुबह बंद हो गया, तो आप एक बार सारे ऐप अपडेट देख लो इसके। तो 99%, 100 नहीं कहूँगा, बाय डिफ़ॉल्ट कुछ और प्रॉब्लम रह सकती है, 99% चल जाएगा। और इसका सिस्टम अपडेट भी आया 3+ GB का है। तो मैंने अपडेट नहीं किया, एक्चुअली वो टाइम ज़्यादा लगता है। तो इस करके बस मैंने रीस्टार्ट किया और ये पूरा वर्क करने लग गया। ओके, थैंक यू सो